हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और अब पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है ना कि मतलब रोज़ आंधी आ रही, रोज़ रेगुलर आंधी आ रही है। रात में तो बहुत ज़्यादा तेज़ आंधी तूफ़ान आता है और दिन में बहुत तेज़ धूप और गर्मी होती है। ऐसा हो रहा है बहुत दिनों से, मतलब लिटरली 4-5 डेज़ हो चुके हैं। और वह मैं इसलिए चुप गई थी, वैसे तो मैं व्लॉग वहीं पर स्टार्ट कर दी थी। चिड़िया पानी भी रही थी, हमने इसमें पीते हुए कभी नहीं देखा, तो आज देखा था। बीच में डिस्टर्बेंस आ गई थी, वो माँ बेला का कैट फूड डिलीवर करने के लिए आए थे कोई नए भैया, उनको नंबर उनको एड्रेस नहीं पता घर का, इसलिए जब भाई का फ़ोन आ गया था डिस्टर्ब करने के लिए। यहाँ पर ही माऊ, वहाँ पर ही बेला। हाय नोनीस, हाय नोनीस। और पहले कैट फूड वाले का आ गया, फिर भाई का आ गया। डिस्टर्बेंस बहुत है लोगों की। हाँ, तो कहाँ थे हम, तो भूल भी गए कहाँ थे। शिफा माँ को बंद कर दो, ये क्या निकल रहा है। अच्छा, यही वाला पुल है। और नया देख लो ज़रा, खजूर उगाएगा। इस हम लोगों ने कल गुटली डाली थी, जितना बड़ा खजूर का पेड़ उगाया है। मैजिकल ट्री हो गया ये तो। और बाकी बस अब मैं भूल गई कि मैं क्या टॉपिक पे बात कर रही थी ना, इसलिए यहाँ पर रही बस पहला। यहाँ पे बस माँ को पानी पीने के लिए खोला है, कैट फूड के लिए खोला है, हो गया है इनका। और बाकी अभी न्यू कैट फूड इस डिब्बे में फिल करना है बस। माँ से बाय। माँ अपने न्यू किटन से कब मिलवाओगी गाइस? अभी उनका जो है वो कुछ उनकी उसमें लगा है, निब में कुछ लगा हुआ है अभी उनके। जब वो खुद से गिर जाएगा फिर मैं आपको दिखाऊंगी उसके बच्चे, क्योंकि बिकॉज अगर हम लोगों ने ऐसे उठाया उसको और बाई चांस गलती से कुछ गिर गया तो कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। दैट्स वाई थोड़े मतलब वो निकल जाए खुद से, नेचुरली वो हट जाए, फिर मैं आपको दिखाऊँ न्यू किटन्स। वो तो शॉर्ट वीडियो इसलिए डालती क्योंकि बस वो तो फ़ोन मेरे हाथ में था, बस ऐसे वीडियो रिकॉर्ड करी और अपलोड कर दी। और उसमें मतलब रखना पड़ेगा बच्चों को सही से, फिर व्लॉग बनाएंगे प्रॉपर। तो आप लोगों ने जब तक देख तो लिए ही हैं, मैंने आपको दिखा दिया। आपके ज़्यादा तीर विच्छा को ज़ाय नहीं करा है। माँ को शिफा बंद करी आई है, बंद कर दिया ना शिफा? माँ को शिफन बंद कर दिया, अब ये घूमती रहेंगी, घूमेंगी जाके। हमने तो रील में देखा था बिल्लियों को एलोवेरा से बहुत प्रॉब्लम होती है, मेरी बिल्ली तो घुसी हुई है एलोवेरा में। शिफन पानी डाल दिया। अब ये लेजी कैट लेजी रही नहीं है, सिर्फ पानी करो। और कहीं आंधी आ रही है, हम लोग रोज़ क्लीनिंग कर रहे हैं, और जब सफाई करो तो आंधी तूफान आ जाते हैं, ना करो तो मेहमान आ जाते हैं, ये सब की दिक्कत है। तो हम लोग रेगुलर मतलब कोई कितनी सफाई कर सकता है। हम लोगों ने एक दिन का 4-5 दिन हो गए रोज़ आंधी आने। अगर किसी ने आज नहीं करी, फिर कल करी, फिर आंधी आ गई, फिर किसी ने करी, फिर आंधी आ गई, आज फिर आंधी आ गई। अभी भी आएगी, अभी तो धूप है। इट्स नॉट फनी, योर ब्लॉग इज नॉट फनी। मैंने एक न्यू कलर बना के, जो गोल्डन कलर होता है जो इसमें निकलता है, इस वाले कलर में सिल्वर और गोल्डन, तो गोल्डन में रेड मिला के ये कलर करा है। कैसा लग रहा है? बाकी फिर ग्रीन, पहले ग्रीन करा था बट अच्छे से हुआ नहीं। तो ये पेपर भी पता नहीं क्यों कलर करने के बाद पेपर की ऐसी हालत हो जाती है, चिपक भी गया इस पर। तो ये कुछ ऐसा हो गया है, तो ख़राब हो गया, इसका कुछ कैलीग्राफी नहीं कर सकते। और दूसरा ये वाले हम लोगों ने अभी तक हटाए नहीं है, बिकॉज कुछ हटा के भी क्या फ़ायदा रखने का। और रमज़ान मुबारक भी अभी नहीं हटाया है, और ये भी नहीं हटाया है। कहाँ है बुक मार्क तुम्हारा? और बाकी ये तो ऑलवेज फेवरेट की ग्लिटर शीट हम लोग जब पहले लाए थे तब बना था। दिखाओ सही से। ओह वाह, अच्छा लग रहा है, नाइस। थोड़ी कलर की वो है, कलर थोड़ा मतलब टैकी कलर है, बिकॉज अगर एक्रेलिक पेंट या इसके अलावा कोई बेस्ट कलर होते तो सही होता। ये मेरी वॉल पेंटिंग एंड इसके साथ साथ आप लोगों को हाउस टूर भी होता जा रहा है। और जो मेरी कैलीग्राफी थी ना, पहले मैंने इस वॉल पे लगा रखी थी उससे डबल साइडेड टेप से, तो वो पेंट निकल गया, तो ये वॉल ख़राब हो गई। इसको अच्छे से डेकोरेट करेंगे, वीडियो भी बनाएंगे। और यहाँ पे मैंने रखा है अपना ये पेन होल्डर, जिसको अम्मी ने कम होल्डर बना दिया है। यहाँ पे मैं सारे पेजेस रखे हैं, ये टोटल अभी इतने बचे हैं, तो इतनी कैलीग्राफी भी और होंगी। वैसे भी इसका एक 4 होता है। और ये मेरी पुरानी कैलीग्राफी मुझे मिल गई है, ये ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। और जालू भी ना,
गाइस एक आलू है मेरे घर में, ये है आलू। हम लोग अपने अब्बू को आलू कहते हैं। तो ये यहाँ पे रखी हुई है। एंड फिर यहाँ पे नीचे शिवा का सामान रखा हुआ है। क्या है गाइस, मैं आप लोगों को अपनी राइटिंग दिखाऊं तो रस्सी, मतलब ऐसे बोर हो रहे थे तो लिखा था बाकी ये शिफा की कैलीग्राफी रखी हुई है। ये वही बुक जो इन्होंने कलरिंग बुक बनाई थी। और ऊपर भी मेरी बहुत पुरानी कैलीग्राफी रखी है और नमाज ट्राई कर रखा है।